हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल मोबाइल रिपेयर ट्रिक। आज की इस वीडियो में हम मिरेकल का जो एक फैल्कॉन बॉक्स आता है उसका इंस्टॉलेशन और उसके कितने मॉड्यूल आते हैं उसके ऊपर बात करने वाले हैं, और उसका पूरा इंस्टॉलेशन का पूरा सेटअप बताऊंगा कि किस तरह से इसे हम इंस्टॉल करते हैं। सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए हमारे लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए। देखिए, सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ इसके सेटअप हमें कहाँ से डाउनलोड करना है। जैसे आप चाहें तो डायरेक्टली जो जीएसएम होस्टिंग पर फैल्कॉन का सेक्शन है वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। ये देखिए, यहाँ पर इसकी सारी अपडेट की लिंक है। या तो जैसे कि ये हमारी वेबसाइट है mobilerepairtrick.com, इस पे आप देखेंगे तो यहाँ पर इसको खोलने के बाद सबसे ऊपर ही डाउनलोड का बटन है। इस पर जस्ट क्लिक करने के बाद आप देखेंगे तो ये हमारा सपोर्ट एंड डाउनलोड सेक्शन खुलेगा, जिसमें आप यहाँ पर देखेंगे बहुत सारे फोल्डर बने हुए हैं कैटेगरी वाइज, जैसे एफआरपी सॉल्यूशन, स्कीमेटिक्स, उसके बाद यूएसबी मॉडेम की सपोर्टेड फाइल है, फर्मवेयर, एंड्रॉयड टूल, ड्राइवर्स वगैरह। तो इसमें देखेंगे तो यहाँ पर फ्लैश बॉक्स का सेटअप का फोल्डर है, उसे ओपन करें। उसके बाद में आप यहाँ पर देखेंगे तो ये फैल्कॉन बॉक्स का एक फोल्डर है। देखिए, फैल्कॉन जो है उसके भी बहुत सारे मॉड्यूल आते हैं, जैसे कि यूएमटी के आते हैं, इन्फिनिटी के आते हैं, और भी बहुत सारे बॉक्स है जिनके ऐसे अलग अलग मॉड्यूल आते हैं। ऐसे ही देखिए, फैल्कॉन के भी जो एक मेन सेटअप आता है, उसके बाद में फिर HTC का मॉड्यूल है, LG का है, मोटोरोला का है, MTK का है, क्विलकॉम का है और सैमसंग का है, और कुछ सपोर्टेड टूल्स भी इसके साथ में। तो इन सबको ही आप ऐसे ही डाउनलोड कर लीजिए। उसके बाद मैं आपको इंस्टॉलेशन बताता हूँ इसका किस तरह से होता है। देखिए, मैंने जो यहाँ पर है ये सारे जो है डाउनलोड किए हुए रखे हैं, देखिए। और फैल्कॉन जो है, मैं आपको बताना चाहूंगा कि फैल्कॉन एक बॉक्स भी आता है, और उसी का आप एक्टिवेशन मिरेकल के थंडर डोंगल पर या मिरेकल की के ऊपर भी कर सकते हैं। अभी मिरेकल टीम ने मतलब जो फैल्कॉन टीम है ये मिरेकल वालों का ही है प्रोडक्ट। अभी कुछ लोगों के जो फैल्कॉन जो उनका बॉक्स था उसका एक्टिवेशन जो है उन्होंने मिरेकल की और थंडर के ऊपर भी इसको ट्रांसफर कर दिया है। तो बहुत से लोग जिनके पास मिरेकल की या मिरेकल बॉक्स मतलब थंडर जो डोंगल है वो है, तो उन लोग के पास भी इसका एक्टिवेशन ट्रांसफर भी किया हुआ है, या इसके ऊपर आप एक्टिवेशन भी करवा सकते हैं। जैसे कि मैंने पहले मेरे लेसन में बताया था कि फैल्कॉन बॉक्स का एक्टिवेशन जो है वो मिरेकल बॉक्स या थंडर डोंगल के ऊपर हो जाता है। तो मेरे पास भी जो मिरेकल बॉक्स है उसके अंदर की लगी हुई, तो मैंने भी बहुत टाइम पहले इसका फैल्कॉन का एक्टिवेशन लिया था मिरेकल की के ऊपर। तो मैं आप सब लोगों को बताऊंगा कि इसमें तीनों तरह से किस तरह से किया जाता है। तो देखिए, सबसे पहले जो है मैं यहाँ पर मेन सेटअप है उसको रन कर रहा हूँ। ये देखिए, सबसे पहले इसका मेन सेटअप रन कर रहा हूँ, क्योंकि इसमें और बहुत सारे मॉड्यूल है, मैं एक एक करके सबको आपको इंस्टॉल करना बताएंगे। ये देखिए, इसकी लोकेशन देखिए, बाय डिफॉल्ट सी ड्राइव में आता है इसका, सबका ही सी ड्राइव में आता है। और ये ऑटोमेटिक जो है सबसे पहले जो मेन सेटअप होगा वो सी ड्राइव में फैल्कॉन के नाम से इसका फोल्डर इंस्टॉल होगा। देखिए, एक बात और, इसके अंदर क्योंकि ये चाइनीज सॉफ्टवेयर है, तो ये जितने भी इनके मतलब मेन सॉफ्टवेयर हो या जितने भी जो मॉड्यूल हो, HTC ब्लैकबेरी, HTC और MTK, मोटोरोला, बाकी जितने भी जिनके मॉड्यूल है, तो ये जितने भी जो है इन सबको हमें एडमिन राइट परमिशन देना होगी। वो आपको बताता हूँ किस तरह से। इसके इंस्टॉल होने के बाद आपको बताता हूँ। देखो, ये अभी सेटअप जो है इसका इंस्टॉल हो रहा है, ये हो चुका है। देखिए, यहाँ पर मैं अभी इसे ओपन नहीं कर रहा हूँ, लॉन्च वाला पे से मैं चेक हटा रहा हूँ इस पे से। देखिए, क्योंकि वो एक सबसे जरूरी चीज है जो आपको बताना है। देखिए, ये जो आइकॉन है इसके ऊपर राइट क्लिक करके हमें प्रॉपर्टीज में जाना है। प्रॉपर्टीज में जाने के बाद यहाँ कंपैटिबिलिटी पे जाना है। इसके बाद में देखिए, रन दिस प्रोग्राम एज एडमिनिस्ट्रेटर, यहाँ पर हमें जो है लगाना, निशान लगाना है, ठीक है ना। उसके बाद अप्लाई करके और ओके करना है। देखिए, अब मैं इसको रन करता हूं। यहां पर देखिए ऑप्शन आ जाते हैं कि आप मिरेकल की के इसके एक्टिवेशन है आपके पास के थंडर पे है, या फिर आपके पास फैल्कॉन का बॉक्स या स्मार्ट कार्ड है। देखिए, अभी ओपन होगा। ये देखिए, ये इसका मेन इंटरफेस है, और यहाँ पर जो है मेरे मिरेकल की का सीरियल नंबर आ रहा है जिसको मैंने हाइड किया हुआ है। देखिए, अभी सर्वर स्टेटस यहाँ पर डिस्कनेक्ट दिखा रहा है, और ये देखिए यहाँ पर 3 ऑप्शन आ रहे हैं, मिरेकल की, फैल्कॉन एक्टिवेशन, उसके बाद थंडर की, फैल्कॉन एक्टिवेशन, या फिर फैल्कॉन बॉक्स या फैल्कॉन डोंगल। क्योंकि जैसा कि मैंने अभी पिछले वीडियो में बताया था, लेसन में 4th लेसन के अंदर मैंने बताया था कि किसी भी हम जो सॉफ्टवेयर को यूज करते हैं तो या तो उसका डोंगल होता है, या उसका बॉक्स होता है, या उसका स्मार्ट कार्ड होता है।
तभी उसके बाद हम हमारे पास ऑथेंटिकेशन होता है सॉफ्टवेयर को यूज करने का। तो देखिए यहाँ पर जैसा कि मैंने बताया कि मिरेकल की फेल्कॉन एक्टिवेशन या थंडर की फेल्कॉन एक्टिवेशन या फेल्कॉन बॉक्स या डोंगल, ये देखिए ये तीनों चीज में से आपके पास अगर कुछ भी है तो आप यूज कर सकते हैं। मतलब या तो मिरेकल की के ऊपर आपके पास फेल्कॉन का एक्टिवेशन हो, या थंडर डोंगल के ऊपर आपका फेल्कॉन का एक्टिवेशन हो, या तो आपके पास फेल्कॉन बॉक्स या फेल्कॉन डोंगल होना चाहिए। देखिए तो मेरे पास जैसे कि मिरेकल की के ऊपर फेल्कॉन का एक्टिवेशन है, तो मैं जस्ट यहाँ पर ऑथोराइज के लिए क्लिक कर रहा हूँ। अभी लाइसेंस का एरर आएगा, देखिए यहाँ पर, ये देखिए लाइसेंस फाइल नॉट फाउंड, क्योंकि अभी यहाँ से जो मेरे पास मिरेकल की है, तो फेल्कॉन की एक्टिवेशन जो मैंने करा हुआ उसके लिए की है जो यहाँ पर, वो मेरे मेरे जो मतलब जैसे जो मेरा सीरियल नंबर है मिरेकल की का, तो सर्वर से फाइल को कॉल करके इसमें ऑटोमेटिकली बुलाया जाएगा। उसके बाद देखिए ये लिखा हुआ आस्क सर्वर फॉर एक्सेस, क्योंकि वो चेक करेंगे कि जो मेरी मिरेकल की का सीरियल है उसके ऊपर फेल्कॉन का एक्टिवेशन है कि नहीं। देखिए ये ऑटोमेटिकली बंद हो गया, शायद उसकी जो है लाइसेंस जनरेट हो गया होगा। मैं आपको दिखाता हूँ, देखिए सी ड्राइव में गए, उसके बाद जाने के बाद फेल्कॉन बॉक्स, ये देखिए यहाँ पर कहीं कुछ फाइल आई होगी, ये देखिए जहां तक है शायद ये यूजर वाली फाइल बनी होगी, या फिर ये जहां तक ये है, देखिए ये लाइसेंस फाइल है मिरेकल की। ठीक है, अब जो है मैं अब इसको खोलूंगा तो अब ये ओपन हो जाएगा यहाँ पर, बट मुझे लॉगिन करना पड़ेगा। लेकिन हाँ ये है कि मेरी लाइसेंस फाइल इसमें जो है अब वो ऑटोमेटिकली सर्वर से कॉल होकर के आ गई है। देखिए जस्ट कुछ सेकंड में ओपन हो जाएगा। ये देखिए अब यहाँ पर अभी देखेंगे आप, तो मैं अब इसमें लॉगिन करता हूँ। ठीक है ना, मैंने क्लिक किया ऑथराइज पे, देखिए अभी चेक कर रहा है एक्सेस, आस्किंग सर्वर फ्रॉम एक्सेस, सर्वर ऑथेंटिकेशन ओके। देखिए ये मेरा फेल्कॉन बॉक्स का जो है मेन मॉड्यूल जो है ये इसका खुल चुका है। देखिए इसके अंदर आप देखेंगे तो यहाँ पर सबसे पहले बाय डिफॉल्ट आसूस के टैब पर आया है, जिसके लिए आप देखेंगे यहाँ पर फ्लैशर का और आईमे रिपेयर का, बूट रिपेयर के ऑप्शन है, देखिए यहाँ पर, है ना। ऐसे ही हम सेकंड में जाते हैं, देखिए एंड्रॉइड का टैब आ गया। एंड्रॉइड में आने के बाद देखिए यहाँ पर और कितने सारे ऑप्शन आ गए। नीचे आईमे रिपेयर का ऑप्शन है, वेंडर किससे रिलेटेड है, स्क्रीन लॉक, रीबूटर, एपीके, फास्ट बूट, फोरेंसिक, रूट, एंड्रॉइड बेसिक, ये देखिए इस तरह से इसमें अलग अलग ऑप्शन है। इसके बाद हम देखते हैं यहाँ पर एप्पल का भी दिया हुआ है, तो इसमें भी बहुत सारे ऑप्शन है। देखिए यूडीआईडी, रीड इन्फो, रिबूट, फर्मवेयर पाथ, अपडेट, इरेज, मतलब हम इससे आईफोन के ऊपर भी काम कर सकते हैं। देखिए बोर्डकॉम प्रोसेसर का भी आया हुआ है इसके अंदर, फास्ट बूट मोड में और फ्लैश मोड में होते हैं बोर्डकॉम, एक तरह से क्विलकॉम जैसा ही होता है, थोड़ा सा डिफरेंट होता है ये देखिए यहाँ पर भी इसका ऑप्शन दिया हुआ है। उसके बाद में देखिए ब्लैकबेरी के लिए भी दिया हुआ है, एमईपी खोलने के लिए, रीड इन्फो, उसके बाद में एमईआईडी, ईएसएन, सीआरसीआई में इसके ऑप्शन दिए हुए ब्लैकबेरी से रिलेटेड। इसके बाद में ये कुछ कोड कैलकुलेट करने का है, अनलॉक कोड कैलकुलेट करने का। और उसके बाद में देखिए ईएमएमसी के लिए भी यहाँ पर ऑप्शन दिया हुआ है, लेकिन ये वो बूट रिपेयर करने जैसा नहीं, ये थोड़ा सा ये डिफरेंट चीज़ है, इसके बारे में बाद में मैं अलग से बताऊंगा। देखिए तो यहाँ पर अलग अलग ब्रांड है ऐसे, उनके उनसे रिलेटेड सॉफ्टवेयर से रिलेटेड यहाँ पर ऑप्शन दिए। जैसे अभी जो हमने हुआई का खोला है, देखिए तो यहाँ पर भी 3 टैब इसमें अलग अलग आ रहे हैं। अनलॉक के लिए पूरा बना हुआ है, रिपेयर से रिलेटेड अलग बना हुआ है, जो कि ये आईएमआई से रिलेटेड होता है। इसके बाद में फ्लैशिंग से रिलेटेड, जैसे देखिए लूमिया के लिए, नोकिया के लिए बना हुआ है, सोनी के लिए बना हुआ है, स्प्रेड ड्रम के लिए बना हुआ है। इसके अंदर जो चाइना के कुछ पुराने एंड्रॉयड फोन आते थे, उसके अंदर मैंने बहुत बार इससे लॉक खोला है डायरेक्टली। बस यहाँ पर हम कॉम पोर्ट डिटेक्ट करते हैं चालू फोन में, और यहाँ बस एसपीडी फैक्ट्री रीसेट पे जस्ट क्लिक करते हैं और फोन फॉर्मेट हो जाता है। मैंने इसके ऊपर 2-3 वीडियो ऑलरेडी मेरे चैनल के ऊपर डाले हुए हैं, तो आप मेरे फेल्कॉन की प्लेलिस्ट खोल के देख लीजिएगा। देखिए अब ये तो हमने इसके अंदर मेन मॉड्यूल की बात हुई, अब हम इसका कोई सा दूसरा मॉड्यूल इंस्टॉल करते हैं। देखिए अब इसमें आपको जरूरत के हिसाब से आप इसे इंस्टॉल कर सकते हैं। जैसे कि आपको पता होगा कि सबसे ज्यादा आज के टाइम में क्विलकॉम और एमटी के फोन आते हैं, तो हम सबसे पहले देखिए क्विलकॉम को इंस्टॉल करते हैं। देखिए ये मैं इसे ओपन कर देता हूँ, सेटअप रन कर दिया मैंने इसका। ये देखिए बस हमें ऐसे ही एक एक करके जो है ये पूरे इंस्टॉल कर, अब देखेंगे आप यहाँ पर, तो अब ये जो इंस्टॉल हो रहे हैं जितने भी जो मॉड्यूल हैं इनके, ये फेल्कॉन फोल्डर के अंदर ही अपने नाम से एक फोल्डर बना रहे हैं। देखिए ये FQM है, जहां तक फेल्कॉन क्विलकॉम मॉड्यूल करके इनका कुछ ऐसे ही फुल फॉर्म होगा। ये देखिए क्रिएट शॉर्टकट में डेस्कटॉप कर देता हूँ ताकि एक आइकॉन हमें मिल जाए, नहीं तो हमें C ड्राइव से रन करवाना होगा। ऐसे ही आप MTK के सेटअप को भी रन कर सकते हैं, ऐसे ही HTC को कर सकते हैं, पर फिलहाल में अभी हम आपको ये इसका क्विलकॉम का मॉड्यूल जो है वो इंस्टॉल करके दिखा रहे हैं। देखिए कुछ ही सेकंड में इंस्टॉल हो जाएगा।
और इनके जितने भी सॉफ्टवेयर जो है मिरेकल के, सॉरी फेल्कॉन बॉक्स के, और जितने भी मॉड्यूल है, मतलब मेन मॉड्यूल और उसके बाद ये, तो इन सभी को हमें आइकॉन पर क्लिक करके प्रॉपर्टीज में जाकर के कॉम्पेटिबिलिटी में जाकर के रन एज एडमिनिस्ट्रेटर करना है, तभी ये रन हो पाएंगे। देखिए अब मैं यहाँ से डायरेक्ट, ये लॉन्च पर है तो मैं इसे ओपन कर देता हूँ। देखिए अभी इसके अंदर कुछ एरर आया है, एक बार देखते हैं फिर से। देखिए थोड़ा सा, ये देखिए ओपन हो रहा है ये देखिए इसे भी हमने जैसे ही खोला है तो यहाँ पर मिरेकल की, थंडर की, फेल्कॉन का एक्टिवेशन आ गया। तो हम इसे मिरेकल की हमारा बाय डिफॉल्ट सिलेक्ट है और हमारे पास मिरेकल ही। देखिए एक बार ये भी शायद लाइसेंस फाइल डाउनलोड करेगा, आस्किंग सर्वर फ्रॉम एक्सेस। मिरेकल के जितने भी जो सॉफ्टवेयर हैं सब ऑनलाइन चलते हैं। ये देखिए हमारा लाइसेंस फाइल आ गया है यहाँ पर, ऑथराइज मिरेकल के। और जितने भी जैसे प्रोडक्ट हैं ये सभी ऑनलाइन ही चलते हैं, मतलब जब तक नेट आपके सिस्टम में ऑन नहीं तब तक आप इन्हें यूज नहीं कर सकते। ये देखिए ये फेल्कॉन का जो है क्विलकॉम का मॉड्यूल खुल चुका है। देखिए यहाँ पर आप देखेंगे तो ये मेन करके यहाँ पर टैब बना हुआ है, मेन, रिपेयर, फ्लैश और सेटिंग। तो इसमें आप देखेंगे तो ये यहाँ पर कनेक्टिविटी पोर्ट को रिलेटेड है और आप किस मोड में फोन को कनेक्ट कर रहे हैं, देखिए उसके बारे में है। उसके बाद में देखिए यहाँ पर ऑप्शन है रीड इन्फो से रिलेटेड, अनलॉक से रिलेटेड, DIAG पोर्ट ऑन करना है। और उसके बाद यहाँ पर नीचे देखेंगे तो EFS टूल, QCN टूल, वीवो डेमो। देखिए अभी मैं आपको हर सॉफ्टवेयर के जितने बॉक्स एक एक करके इंस्टॉलेशन बताऊंगा और इनमें किस तरह से काम किया जाता है वो सब चीजें आपको एक्सप्लेन करूंगा। और इससे रिलेटेड आगे चल करके हम और भी आपको वीडियो बना करके दिखाएंगे किस तरह से हम इसे यूज करते हैं। वैसे आप चाहें तो अभी मेरे यूट्यूब चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर के ऑलरेडी मैं इनके ऊपर बहुत सारा अनलॉकिंग की वीडियो बना चुका हूं, तो आप उसे देख सकते हैं। क्योंकि मैं ये लेसन जो बना रहा हूँ बिगिनर्स के लिए बना रहा हूँ, जो मतलब स्टार्टिंग से जिनको मैं मोबाइल रिपेयरिंग की क्लासेस ऑनलाइन जो मैंने शुरू की है, इस वजह से मैं पूरा डिस्क्राइब कर रहा हूँ। ये देखिए अब हम नेक्स्ट टैब में आते हैं, रिपेयर टैब में। अब रिपेयर टैब में जाने के बाद भी देखिए यहाँ पर 5 टैब और आ गए हैं। जैसे सबसे पहला हम देखेंगे तो ये IMEI रिपेयर से रिलेटेड है, EFS से रिलेटेड है। ये पूरे जो ऑप्शन है ये IMEI से रिलेटेड है। उसके बाद में देखिए ये यूजर लॉक से रिलेटेड है, नॉर्मल लॉक, फास्ट बूट मोड में, DIAG मोड में, EDL मोड में। ये सब फोन के अलग अलग मोड होते हैं। आने वाले लेसन में हम ये सब चीज आपको बताएंगे कि EDL मोड क्या होता है, DIAG मोड क्या होता है, फास्ट मोड क्या होता है, नॉर्मल मोड तो आप जानते हैं जिस मोड में हम यूज करते हैं। इस तरह से फोन के अलग अलग मोड होते हैं। ये देखिए ये फॉरेंसिक करके जो ऑप्शन है, इसका मतलब ये होता है कॉल डिटेल निकाल, जैसे किसी का डैमेज फोन है, कुछ डेटा हमें रीड करना है तो उससे रिलेटेड है ये। लेकिन एक अलग टॉपिक है जिसके ऊपर मतलब बहुत डीप लेवल का काम होता है, जिसे मैं आगे कवर करूंगा। तो ये देखिए फिर यहाँ पर रूट का टैब है, रूट करने के लिए इनेबल ADB, रिस्टोर बैकअप, बूट लोडर अनलॉक करने से रिलेटेड। ये देखिए इसके बाद में हम फ्लैशर पे आते हैं। तो फ्लैशर में भी देखिए रीड, राइट, कस्टम और हुआई, इनके लिए अलग अलग ऑप्शन है। और सेटिंग हमारे टूल से रिलेटेड है। देखिए ये अभी हमने आपको फेल्कॉन का क्विलकॉम मॉड्यूल बताया, अब हम आपको इसमें MTK मॉड्यूल इंस्टॉल करके बताएंगे। देखिए ये हमारा MTK मॉड्यूल है, इसे हमने रन किया। देखिए ये इसका सेटअप आ गया, इसे हम इंस्टॉल करेंगे। बस इस तरह से आप अपने ज़रूरत के हिसाब से इसे इंस्टॉल कर सकते हैं, क्योंकि इसमें और भी बहुत सारे मॉड्यूल हैं। अभी जैसे मैंने आपको बताया इसके अंदर फेल्कॉन के मेन सेटअप के अलावा, देखिए जैसे ये मेन सेटअप है, उसके अलावा HTC, LG, मोटरोला, MTK, क्विलकॉम, आप चाहें तो एक ही बार में सबको इंस्टॉल कर सकते हैं या अपनी ज़रूरत के हिसाब से। जैसे फॉर एग्जांपल आपके पास अगर HTC के फ़ोन नहीं आते तो ज़रूरी नहीं है कि उसे आप इंस्टॉल करें, जब भी आपके पास फ़ोन आया तब आप उस समय से इंस्टॉल कर सकते हैं। देखिए ये मेरा फेल्कॉन का MTK मॉड्यूल इंस्टॉल हो गया। अब एक बार इसका मैं कॉम्पेटिबिलिटी चेक कर लेता हूँ। वैसे तो जब हम मेन सेटअप इंस्टॉल करते हैं अगर उसे दे देते तो बाकी सब हो भी जाते, पर कभी नहीं भी होते। जैसे देखिए क्विलकॉम ऑटोमेटिक हो गया था लेकिन MTK मॉड्यूल नहीं हुआ है, तो इसे मैंने बस यहाँ पर एक निशान लगाया, अप्लाई किया और ओके कर दिया। अब एक बार मैं रिफ्रेश करके इसे नॉर्मली कभी भी खोल सकता हूँ। ये बार बार हमें नहीं करना होता है, फर्स्ट टाइम ही करना होता है ये। देखिए शायद जहां तक ये भी लाइसेंस की मांगेगा, अभी इसे ओपन होने देते हैं हम। देखिए एक बार स्टार्ट होकर के बंद हो गया है, इसे हम दोबारा ओपन करते हैं, रन एज एडमिनिस्ट्रेटर करके। शायद की वजह से वो बंद हुआ है, या हो सकता है कि अभी फर्स्ट टाइम में वो सर्वर से की कॉल करते हैं उसके बाद में सेकंड टाइम में ओपन होते हैं, क्योंकि ज़्यादातर अभी ऐसा ही हुआ है।
इसके अंदर शायद कुछ प्रॉब्लम है, या तो खुल रहा है शायद। हाँ ये देखिए खुल करके बंद हो गया, शायद कुछ इश्यू आ रहा है एक तो इनके सॉफ्टवेयर में। लेकिन एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है कि चाइनीज सॉफ्टवेयर होने की वजह से एंटीवायरस बहुत सी बार जो है इन्हें क्लोज कर देता है, बंद कर देता है। ये देखिए अभी स्टार्ट होकर के बंद हो रहा है, शायद कुछ इशू, या हमें शायद सेटअप इसका दोबारा से चलाना होगा। ये देखिए खुद से बंद हो रहा है। एक काम करते हैं, अभी हम दूसरा मॉड्यूल इंस्टॉल करते हैं, इसे बाद में देखेंगे। ये देखिए अब मैं सैमसंग का इंस्टॉल करता हूँ। ये देखिए मैंने सैमसंग को सेटअप को रन किया है। नॉर्मली सेटअप तो इंस्टॉल करते सबको आते ही होंगे, इसमें कोई बड़ा काम नहीं होता। ये देखिए क्रिएट डेस्कटॉप शॉर्टकट कर देते हैं, नेक्स्ट इंस्टॉल। ये भी बहुत जल्दी इंस्टॉल हो जाएगा क्योंकि छोटा सा मॉड्यूल है। ये देखिए यहाँ पर मैं भी इसमें निशान नहीं लगा रहा हूँ तो डायरेक्टली ओपन होगा, एरर आ जाएगा। देखिए प्रॉपर्टीज में एक बार चेक कर लेता हूँ, कंपेटेबिलिटी में देखिए यहाँ पर नहीं है, मैंने निशान लगाया, अप्लाई किया, ओके किया, ठीक है। इसके बाद रिफ्रेश करके इसको भी एक बार ट्राई करते हैं खोलने के लिए। कभी कभार कुछ अगर ऐसा एरर आता है जैसे अभी एमटी के मॉड्यूल में आ रहा था, तो ऐसे केसेस में आप एक बार सेटअप दोबारा से रन कर लीजिए या दोबारा से डाउनलोड कर लीजिए, कभी का डाउनलोड करने में भी करप्ट हो जाता है। ये देखिए यहाँ पर फिर इसने पूछा है तो मेरा बाय डिफॉल्ट मिरेकल की सिलेक्ट है, ऑथराइज किया। अगर लाइसेंस की नहीं होगी तो ये की डाउनलोड करेगा। ये देखिए की के लिए इन्हें मना कर दिया है, की नहीं है। ये सिर्फ एक ही बार होता है, बार बार हमें की डाउनलोड नहीं करना होती है, एक ही बार जब फर्स्ट टाइम हम इसे चलाते हैं तब आता है। ये देखिए लाइसेंस फाइल आ गई है। अब मैं ऑथराइज पे क्लिक कर देता हूँ। ये देखिए स्टार्टिंग आस्किंग सर्वर फॉर एक्सेस, सर्वर ऑथेंटिकेशन, ओके। ये देख लीजिए ये इंस्टॉल हो गया है। अभी आप देखेंगे तो यहाँ पर भी 4 टैब है और यहाँ पर देखिए मॉडल सिलेक्ट करने का भी आ रहा है ना। तो इस तरह से आप मॉडल सिलेक्ट करके भी काम कर सकते हैं। और ये देखिए फोन को कनेक्ट करने के मोड आ रहे हैं यहाँ पर, एडीबी मोड, मॉडेम पोर्ट, DIAG पोर्ट, UART पोर्ट। इसके बारे में हम आगे चल करके आपको डिटेल में बताएंगे। फिलहाल में अभी हम आपको ये सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना और इसके क्या क्या काम होते हैं वो दिखा देंगे। सेकेंड टैब में फिर अंदर इसके 4 सब टैब है। तो पहला जो IMEI से रिलेटेड है, प्रोडक्ट कोड से रिलेटेड है, सर्टिफिकेट से रिलेटेड है, क्योंकि सैमसंग के फ़ोन के अंदर EFS और सर्टिफिकेट का बैकअप लेना होता है, तो ये उससे रिलेटेड है। उसके बाद में ये देखिए DRK एनेबल लैंग्वेजेस फैक्ट्री मोड, ठीक है ना। और ये बैकअप से रिलेटेड NV डाटा और QCN फाइल। फिर ऊपर देखेंगे दोबारा से तो ये फ्लैशिंग से रिलेटेड है। देखिए ये सब फ्लैशिंग टूल है और ये यूज़र लॉक से लॉक खोलना। तो इसके बारे में आप अभी चाहें तो, वैसे तो मैं इसको आगे कवर करूंगा, पर अब अभी आप चाहें कुछ लॉक किस तरह से खुलता है तो मेरे फेलकॉन की प्लेलिस्ट खोल करके आप देख लीजिए एक बार। देखिए तो ये हमारा पूरा सैमसंग मॉड्यूल हुआ है, ठीक है ना। अभी हम इसके अलावा एक दो और खोल के देख लेते हैं। अभी देखिए जैसे कि एक मोटरोला पैक है, मोटरोला के भी फ़ोन अभी आते हैं तो इसलिए मैं मोटरोला के खोलता हूँ। अच्छा इनके सेटअप को अगर हम रन एज एडमिनिस्ट्रेटर खोलते हैं, अगर आपका एंटीवायरस परेशान करता है बार बार तो आप इसे रन एज एडमिनिस्ट्रेटर करिए तो आपको ज़्यादा परेशान नहीं करेगा। जैसे अभी हमारा MT के मॉड्यूल खुला नहीं था तो उसको भी एक बार हम रन एज एडमिनिस्ट्रेटर करके देखते हैं। कभी कभार ऐसे हमें खुल जाता है वो, या अगर कुछ एरर होता है सेटअप भी कभी कभार हम जो डाउनलोड करते हैं उसमें भी एरर आ जाता है। तो कभी इस तरह की प्रॉब्लम आए तो आप उस सेटअप को डिलीट करके दोबारा से नया सेटअप को इंस्टॉल कीजिए, डाउनलोड करके इससे इंस्टॉल कीजिए तो बिल्कुल ये चलेगा। देखिए ये सेटअप इधर रन हो गया है। अभी मैं इसको खोलता नहीं हूँ क्योंकि मैंने MTK का भी सेटअप जो है अभी रन किया था, शायद वो बंद हो गया खुल करके। इसका मैं प्रॉपर्टीज में जाके चेक करता हूँ कंपेटेबिलिटी में। ये देखिए यहाँ पर इसने ऑटोमेटिक लिया हुआ है तो इसे मैं ओके करता हूँ। जस्ट मैं डबल क्लिक करके इसे खोलने की कोशिश करता हूँ। देखिए ऐसे फेलकॉन के भी बहुत सारे, जैसे मैंने बताया कि 6 से 7 मॉड्यूल है तो हम एक एक करके सबको इंस्टॉल कर रहे हैं। आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से भी कर सकते हैं, अगर आपको ज़रूरत नहीं पड़ती है तो आप नहीं कर सकते। देखिए अभी फेलकॉन बॉक्स का मोटोरोला पैक खुला है, शायद फर्स्ट टाइम ये भी लाइसेंस के लिए हमें एरर देगा क्योंकि एक एक बार सब में देना होता है। ये देखिए इसने एरर दे दिया है। अभी लाइसेंस फाइल डाउनलोड करेगा। देखिए लाइसेंस फाइल आ गई है, ये मैंने ऑथराइज कर दिया इसे। विल मेक, ठीक है। शायद लाइसेंस फाइल डाउन होने में कोई इशू आया है, दोबारा से वो एक्सेस ले रहा है। ये फ्रेंड्स ये जो प्रॉब्लम होती है ये लाइसेंस की वाली एक ही बार होती है। एक बार डाउनलोड होने के बाद, लाइसेंस के आने के बाद दोबारा फिर हमें इस चीज़ की प्रॉब्लम नहीं आती है। अभी जैसे कि देखिए जो मैंने पहले फेलकॉन का मेन सेटअप
और क्विलकॉम और ये जितने भी जिनमें भी लाइसेंस की डाउनलोड करके हमने ओपन किया था, अब इन्हें अगर हम दोबारा खोलेंगे तो इसमें ऐसा इशू नहीं आएगा। देखिए इसमें शायद कोई इशू आ गया था। ऐसा कभी हो तो आप इसे बंद करके खोल सकते हैं, क्योंकि ये ऑनलाइन प्रोसेस होती है एक बार, तो हो सकता है कभी कभार इसके अंदर इशू आ जाता है। तो आप इसे इतना वेट ना करते हो, इसे क्लोज करके दोबारा से ओपन कीजिए, क्योंकि लाइसेंस फाइल जनरेट होने में इतना कभी कोई प्रॉब्लम नहीं आता है, इतना टाइम नहीं लगता है, कुछ सेकंड्स में ही बन जाती है वो। ये देखिए मैं दोबारा से इसके ऊपर क्लिक करता हूँ। अब इसने बोला लाइसेंस की नॉट फाउंड, ये खुद ही इसको जो है जनरेट करेंगे सर्वर से एक्सेस लेके। थोड़ा सा वेट कर लेते हैं, हमें डाउनलोड हो जाएगा अभी। ये देखिए लाइसेंस फाइल सेव, ये मैंने ऑथराइज पे क्लिक किया है। शायद अभी इसका कुछ इशू आ रहा है, सर्वर से डाउनलोड नहीं हो रहा होगा। लाइसेंस फाइल सेव, इसको भी हम एक दिन तो एक बार बाद में ट्राई करेंगे, पर मैं आपको समझाने के हिसाब से मैं वैसे बता चुका हूँ। देखिए जैसे कि हमने ये पहले इसका मेन सेटअप था, इसमें एक बार लाइसेंस किया हमारा डाउनलोड हुआ था। देखिए अब हम जब इसे ऑन करेंगे तो इसमें लाइसेंस की नहीं मांगेगा, बस हमें लॉग इन करना होगा एक बार, क्योंकि जितनी बार हम इसे चालू करते हैं तो उतनी बार ये उस चीज़ का एक्सेस मांगता है कि आप की से सॉफ्टवेयर यूज़ कर रहे हैं, कि डोंगल से यूज़ कर रहे हैं या फेल्कॉन बॉक्स से यूज़ कर रहे हैं। तो देखिए अभी हम मिरेकल यूज़ से करें, हमें ऑथराइजेशन बटन पर क्लिक करना है। ये देखिए यहाँ पर मैसेज आ रहा है आस्किंग सर्वर फ्रॉम एक्सेस। तो अब ये हमसे लाइसेंस फाइल बनाने का नहीं बोलेगा, वो एक ही बार होता है। ये देखिए जैसे अभी ये फेल्कॉन खुल गया ना, अब मैं आपको वापस से ये क्विलकॉम खोल के दिखा रहा हूँ। तो वो जो लाइसेंस की जो प्रोसेस होती है जनरेट करने की सर्वर से, वो एक ही बार होती है। एक बार लाइसेंस की जनरेट होने के बाद फिर दोबारा से उसकी जरूरत नहीं पड़ती। एक बार मैं वैसे आपको बताता हूँ इसमें की किस तरह से बनती है। देखिए देखिए ये मिरेकल का क्विलकॉम जो भी हमने आइकॉन पे क्लिक किया था, ये वो खुला है। देखिए क्योंकि ये मैं आपको दिखा रहा हूँ कि लाइसेंस की हमें हर बार नहीं बनाना होती है, वो फर्स्ट टाइम ही बनाना पड़ती है एक बार ही। ये देखिए सर्वर ऑथेंटिकेशन हो गया, ये देखिए खुल गया है, ठीक है ना। अब मैं आपको दिखाता हूँ एक इंस्टॉल करने से पहले। देखिए आप यहाँ पर ध्यान से देखेंगे तो देखिए मैं आपको दिखाता हूँ। अब एक बार पहले सेटअप इंस्टॉल करते हैं। अभी हमारा कौन सा बच गया था इसके अंदर, LG पैक बच गया। देखिए LG पैक को हम रन करते हैं, इसके सेटअप को हम रन करते हैं, और इसमें मैं आपको लाइसेंस की दिखाता हूँ किस तरह से बनती है। वैसे तो वो सर्वर से बनती है, उसे हम नहीं बना सकते, लेकिन मैं आपको बताता हूँ कि जब हम फर्स्ट टाइम इसे ओपन करते हैं। देखिए मैं इसे अभी लॉन्च नहीं कर रहा हूँ, पहले मैं इसका कॉम्पेटिबिलिटी का देख रहा हूँ। ये देखिए इसको मैं ऑथेंटिकेशन कर रहा हूँ। अब देखिए यहाँ पर मैं गया फेल्कॉन बॉक्स में, इसके बाद ये LG मॉड्यूल है। देखिए यहाँ पर अभी आप देखिए ये सब सिस्टम फाइल है सॉफ्टवेयर की, ये इंस्टॉल की यूजर की, ठीक है ना। अभी यहाँ पर कोई एक्स्ट्रा फाइल हमें नहीं दिख रही है। अब मैं आपको दिखाता हूँ किस तरह से बनती है। तो ये हम फेल्कॉन आइकॉन पे हमने क्लिक किया। देखिए अभी मैं आपको ये दिखाने के लिए देखता हूँ कौन सी फाइल जैसे लाइसेंस की कैसे आती है। देखिए जहां पर इंस्टॉल होता है C ड्राइव में आता है, तो किस तरह से आती है वो दिखाने के लिए मैंने आपको खोला हुआ है। देखिए ये आ गया, यहाँ पर मैं ऑथराइज पे क्लिक कर रहा हूँ, ये लाइसेंस का एरर दिया देखना। अब मैं क्लिक करूंगा आस्किंग फ्रॉम सर्वर। देखिए यहाँ पर एक फाइल जनरेट होकर आएगी लाइसेंस की, देखना अभी वो किसी भी नाम से आ सकती है। देखिए ये लाइसेंस की यहाँ पर आ गई है, ठीक है ना, इस तरह से आती है। अब मैं ऑथराइज कर दूंगा तो वो चलने लगेगी। ये देखिए तो इस तरह से जो है ये हमारा वर्क करता है। ये देखिए अभी LG का मॉड्यूल सेम फ्लैशिंग फर्मवेयर रिपेयर अनलॉक तो इस तरह से होता है, ठीक है। इस वीडियो में मैंने आपको ये फेल्कॉन के सभी चीज़ें सॉफ्टवेयर इसके चलाना बताया कि किस तरह से फेल्कॉन में इतने मॉड्यूल आते हैं जिसे हमें इंस्टॉल करना होता है। ज़रूरत के हिसाब से आप चाहें तो इंस्टॉल कर सकते हैं, सारे में इंस्टॉल कर सकते हैं। आगे आने वाले लेसन्स में और जितने भी जो खास खास बॉक्स और डोंगल है उनके इंस्टॉलेशन के ऊपर बताऊंगा। इसलिए वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि आने वाले ऑनलाइन लेसन्स में हम इन सभी चीज़ों को कवर करेंगे। थैंक्स फॉर वॉचिंग।